हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो गाइस, कैसे हो आप लोग? तो गाइस, आज हम जाने वाले हैं हल्द्वानी, ये अपनी बाइक। और गाइस, चलते हैं, अब मिलते हैं आपको रास्ते में। तो गाइस, निकलते हैं हम घर से और मिलते हैं कुछ थोड़ी देर बाद। ये है अपना लुक। चलते हैं गाइस। तो जाते हैं यार। कैसा हुआ? कितना है? मसा रुको फिर। हाँ, हवा डाल दो। भैया, हवा डाल दो। हवा डालते हैं तो निकलते हैं। आगे भी चलते हैं। मतलब डबल स्टैंड नहीं है इसमें। कम है ना आगे? है 35 कर दो। पीछे से कर दो, आगे करो। हो गया? कम है क्या? चालीस।
है। ठीक। आपको कोई गाइड कर सकते हैं तो हमारे आगे तक। थोड़ी देर यहाँ पे रुक जाते हैं, धूप सेकते हैं। ठंडा भी हो रहा है बहुत ज़्यादा। ठंडे से हालत ख़राब हो चुकी है यहाँ पे। ये देखो गाइज, सामने का व्यू कुछ इस तरह है। ये कितना प्यारा व्यू है गाइज। हमसे नीचे तो यहाँ बादल हैं और पहाड़। ये हमारी बाइक। बहुत जगह गाइज यहाँ पे। जगह का नाम तो मेरे को पता नहीं है। सो गाइज, अब हम ठंडा हो चुका है गाइज, बहुत ठंडा हो चुका है अभी। और हम चलते हैं और मिलते हैं आपको थोड़ी देर में। चलो, हाथ में बहुत ठंड लग चुकी है। चलते हैं तो मैं हमको यहीं लेकर जाएगी। ठंडा भी हो रहा है। 10 बज गए हैं, 12-3-5 घंटे अभी लगभग। स्टैंड पर नहीं किया हमने। और ही धार वहाँ चल रहे। अब देखो साइड सामने का व्यू बहुत अच्छा आ रहा। सामने देखो बहुत अच्छा दिखा है तो पता नहीं, लेकिन सामने बहुत अच्छा लग रहा है। ये देखो सामने व्यू कितना अच्छा आ रहा। आपको दिख रहा नहीं है पता नहीं गाइस। अच्छा व्यू अच्छा आ रहा है यहाँ पे। यहाँ धूप भी आती है और आगे शायद धूप आती है।
सो गाइज हम रास्ता गलत आ गए, तो अब पीछे आते हैं और अपने रास्ता किसने अंकल ने बताया कि रास्ता उस साइड से है, तो वहाँ चलते हैं। तो गाइज चलते हैं अब सही रास्ते में। तो हम भी दूसरे रास्ते में आ चुके हैं, चलते हैं यहाँ से। भी सही रास्ते में, किसने बता दिया है। Take the next right onto National Highway 309A. तो रास्ते ये था, मैंने देखा नहीं आपके सामने। Continue on National Highway 309A for 31 kilometers. रास्ता है 30 किलोमीटर। सो गाइज हम फाइनली अल्मोड़ा पहुंच चुके हैं। ये है भाई, और ये अल्मोड़ा। कितना छोटा लग रहा है इसे देख के, बट अल्मोड़ा बहुत बड़ा है। सो गाइज फाइनली हम अल्मोड़ा पहुंच चुके हैं और अब अपना व्लॉग यहीं पर एंड करते हैं। मिलते हैं आपको अपने नए व्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय।